أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ترجمة اور جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے ان کے لیے دو باغات ہیں بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے دونوں باغوں کی شاخیں گھنی ہوں گی بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے ان دو باغوں میں دو بہتے ہوئے چشمے ہوں گے بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے ان دو باغوں میں ہر قسم کے میوے جوڑے جوڑے ہوں گے بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے وہ جنتی اپنے بستر کے اوپر ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے جس بستر کے نیچے کا حصہ دبیز ریشم کا ہوگا اور باغ کے پھل جھکے ہوئے ہوں گے بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے اور اس جنت کے اندر نگاہ جھکائی ہوئی حوریں ہوں گے جس کو ان سے پہلے کسی انسان یا جنات نے ملا نہیں ہوگا بس تم اپنے رب سے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے وہ حوریں ایسی ہوں گی جس طرح کے یاقوت اور مونگا بس تم اپنے رب کی نعمت کو کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے نہیں ہے بدلہ نیکیوں کا مگر نیکی بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے سورۃ الرحمن اس سورت کی 45 آیتوں کی تفسیر اس سے پہلے تفصیل کے ساتھ آ گئی ابھی جو آیات تلاوت کی گئی اس سے پہلی والی آیات میں اللہ پاک نے جہنمیوں کے حالات مجرموں کے ساتھ آخرت کا سلوک اور جہنم کے اندر کے حالات کو اللہ پاک نے بیان کیا ابھی جو آیات تلاوت کی گئی اس میں اللہ پاک نے اللہ کے نیک اور اللہ کے مقرب متقی بندوں کا تذکرہ ہے اور ان کے لیے جو آخرت میں جنت اور جنت کی نعمتیں ہیں اللہ نے اس کو بیان کیا ہے اللہ فرماتا ہے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ اور جو شخص اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے ان کے لیے دو باغات ہیں رب کے سامنے کھڑے ہونے سے جو شخص ڈرے ان کے لیے دو باغات ہیں آخرت میں کامیابی کے لیے اللہ پاک نے قرآن کریم میں مختلف شکلیں بیان فرمائی کہیں اللہ فرماتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا و ایمان اور اعمال صالحہ فرمایا یہاں اللہ فرماتا ہے جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے ان کے لیے دو باغات ہیں تو اللہ پاک نے مختلف اعتبار مختلف اعمال کو کامیابی کی ضمانت بتلائی ہے آخرت کے اعتبار سے تو رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے کا مطلب کیا ہے اسی طرح کا عنوان اما پارا میں اللہ پاک نے بیان کیا ہے ایک سورت کے اندر وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے اور اپنے نفس کو خواہشات سے روک کر رکھے
तो उनके लिए जन्नत के बागात हैं। फ़ैन्ना जन्नत ही अलमावा, उसका ठिकाना आखिरत में जन्नत है। यहाँ भी अल्लाह ने वही फरमाया, वलिमन खाफ़ मकाम रब्बिही जन्नतान, जो अपने रब के सामने खड़े होने से डरे उनके लिए दो बागात हैं। रब के सामने खड़े होने से डरे का क्या मतलब है? इंसान दुनिया में जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारता है, सुबह से शाम तक और शाम से सुबह तक, उसके जहन में ये इस्तेहज़ार रहे कि मैं जो कुछ कर रहा हूँ मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। क्यों? इसलिए कि मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ, एक दिन मुझे अपने रब के सामने खड़े होकर मेरी पूरी ज़िंदगी का अमली हिसाब देना पड़ेगा। तो जाहिर सी बात है, जिस आदमी के जहन और दिमाग में ये बात होगी कि मेरे रब के सामने, मेरे रब के हुजूर, मेरे रब की अदालत मुझे हाजिर होना है, तो वो आदमी फिर कोई ऐसा काम नहीं करेगा जो अल्लाह रसूल की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो। वो वही काम करेगा जो अल्लाह रसूल का पसंदीदा काम हो, पसंदीदा चीज़ हो। अल्लाह फरमाता, वलीमन खाफ़ मकाम रब्बिही जन्नतान, उनको दो बागात मिलेंगे। बुखारी शरीफ की हदीस है, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत में चार बागात हैं, दो बाग सोने के हैं और दो बाग चांदी के हैं। दो बाग जो सोने के हैं तो उसमें जितनी चीज़ें हैं सारी चीज़ें सोने की है, और जो दो बाग चांदी के हैं उसमें जितनी चीज़ें हैं सब चांदी के हैं। इससे अंदाज़ा होता है कि सोना और चांदी दुनिया में चूँकि एक अहम और एक कीमती चीज़ है इंसान के लिए, इंसान के नज़र में कीमती चीज़ है, आखिरत में अल्लाह तबारक व ताला अपने कामयाब बंदों को इतनी कीमती चीज़ों में अल्लाह पाक रखेगा और इतनी कीमती चीज़ें अल्लाह अदा करेगा। तो जन्नत की सारी चीज़ें, जन्नत भी और जन्नत की सारी चीज़ें सोने की, जन्नत और जन्नत की सारी चीज़ें चांदी की। मुफस्सिरीन इकराम ने लिखा है एक रिवायत के हवाले से कि जो सोने के बागात होंगे और उसकी सब तमाम चीज़ें सोने की होंगी, ये अल्लाह के जो मुकर्रबीन बंदे होंगे, बहुत ही करीब तरीन महबूब तरीन बंदे होंगे, उनके लिए होंगे, और आम मोमिनीन जो कामयाब होकर जन्नत में चले जाएँगे उनके लिए चांदी के दो बागात होंगे। अल्लाह फरमाता है, मकाम रब्बिही जन्नतान वबिअय्यि आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ज़ाहिर सी बात है जन्नत और जन्नत की सारी चीज़ों के सोने का होना ये कोई मामूली बात नहीं है। वबिअय्यि आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नियामत को झुठलाओगे। ज़वाता अफनान, उन दो बागों की सिफात अल्लाह बयान फरमाता है, उनकी शाखें घनी होंगी, उनकी शाखें, बागात की शाखें घनी होंगी। शाखें घनी होंगी तो ये बागात की सिफत में खूबसूरती है। कोई बाग है और उस बाग का एक एक दरख्त में टहनियाँ ज़्यादा हैं, टहनियाँ ज़्यादा हैं, तो ये बाग की खूबसूरती है। आप देख लेंगे, देखेंगे कहीं बाग में जाएंगे कि अगर एक दरख्त एक झाड़ में उसकी बहुत सारी टहनियाँ हैं तो उस दरख्त की खूबसूरती ही अलग होती है। तो एक तो घने शाखें होने की खूबसूरती की तरफ इशारा है, दूसरा ये है कि जब उनकी शाखें घनी होंगी तो उसका छाँव भी घनी होंगी, तो आराम भी उससे ज़्यादा होगा। नंबर तीन, जब शाखें घनी होंगी तो उसमें फ्रूट और फल भी ज़्यादा होंगे, जितनी शाखें होंगी उतने फल ज़्यादा होंगे। तो ये जन्नत के अंदर की सिफात अल्लाह पाक ने बयान फरमाया सिर्फ एक जुमले में, ज़वाता अफनान, उनकी शाखें घनी होंगी, फबिअय्यि आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नियामत को झुठलाओगे। देखिए, ये वो चीज़ें जो कहानी नहीं है, ये वो चीज़ें हैं जो तकरीर नहीं है, ये वो चीज़ें हैं जो एक ख्याली चीज़ नहीं है, ये वो चीज़ें हैं जिसके पीछे 101% हकीकत है। क्यों? इसलिए कि ये कुरान में है और बयान करने वाला अल्लाह है। तो अल्लाह पाक जैसा बयान फरमाता है वैसा आखिरत में है, लेकिन एक है हमारी सोच और एक है अल्लाह तबारक व ताला की बनावट और सजावट। हम सोच सकते हैं कि ऐसा ऐसा हो सकता है, लेकिन हमारी उम्मीद और हमारे गुमान से भी ज़्यादा अल्लाह तबारक व ताला जन्नत को सजा कर रखेगा। फरमाता फबिअय्यि आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फीहिमा ऐनानि तजरियान, उन दो उन बागों के अंदर दो बहते हुए चश्मे होंगे,
बहते हुए चश्मे होंगे। ये भी बाग की खूबसूरती है कि बाग हो और बाग के पीछे छोटी छोटी नहरें हों, पानी बहे और फिर उस नहर के ज़रिए से बाग को सैराब किया जाए, तो बाग का जो माली होता है, मालिक होता है, वो टेंशन फ्री रहता है, क्योंकि सारी चीज़ों का इंतज़ाम है। इत्मीनान से वो बाग में रहता है, बाग के पीछे मेहनत करता है और फिर उससे जो नफ़ा हासिल होता है उससे वो खुश होता है। तो बाग के अंदर छोटी छोटी नहरें यानी दो चश्मे भी होंगे, वो दो चश्मे होंगे। मुफस्सिरीन ने लिखा है कुरान के हवाले से कि एक नहर का नाम है तस्नीम और एक नहर का नाम है सलसबील, और ये दोनों का तज़किरा कुरान करीम में मौजूद है। एक का तज़किरा अम्मापारा में मौजूद है और एक का तज़किरा 29वीं पारे में मौजूद है, तस्नीम और सलसबील। वबी अय आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नियामत को झुठलाओगे। मुत्तकीना आला फुरुशिम बकाइनुहा मिन इस्तबरक, जन्नती जन्नत के अंदर अपने बिस्तर के ऊपर, आला फुरुशिन अपने बिस्तरों के ऊपर ऐसे टेक लगाए हुए शाही और शहनशाही अंदाज में बैठे होंगे। अल्लाह उस बिस्तर की सिफत बयान फरमाता है, बकाइनुहा मिन इस्तबरक, उसके जो नीचे का हिस्सा है ना वो दबेज नरम रेशम का होगा, नीचे का हिस्सा। आम तौर पर कोई भी भारी से भारी चीज़ बिछाने की हो, नीचे आला क्वालिटी की चीज़ नहीं होती है। अपने मान लो मुसल्ले पे ही देख लीजिए, कालीन में बैठे, ऊपर कितना नरम है, हसीन है, फूलदार, ए बे नक्शो निगार वाला खूबसूरत है, और उसके नीचे देखिए, या यही मुसल्ला जो यहाँ बिछा हुआ है ऊपर कैसा है और नीचे कैसा है। आम तौर पर नीचे इतना आला क्वालिटी की के नक्शो निगार नहीं हुआ करते हैं या मटेरियल नहीं हुआ करता है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि जन्नती अपने बिस्तर पर जो टेक लगा कर बैठेगा तो उस बिस्तर के नीचे का जो हिस्सा इतना आला क्वालिटी का होगा कि दबेज बारीक खूबसूरत रेशम का होगा। अब इसमें एक अब अंदाज़ा लगाना है, मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि जब नीचे का हिस्सा इतना हसीन और आरामदेह और ख़ूबसूरत तो ऊपर का कैसा होगा, तो ऊपर का कैसा होगा। तो ये कुरान का अंदाज़ है, कभी अल्लाह पाक मद्दे मुकाबिल चीज़ को बयान कर देता है, उसके मुकाबिल की चीज़ को बयान नहीं करता। तो यहाँ अल्लाह ने नीचे की चीज़ बयान कर दी, ऊपर की बयान नहीं की। इससे अंदाज़ा होता है नीचे इतना भारी मटेरियल है तो ऊपर कितना हसीन और कितना खूबसूरत और आरामदेह होगा। अल्लाह फरमाता है वजन अल जन्नत निदान मुत्तकीन आला फुरुशिम बकाइनुहा मिन इस्तबरक, के टेक लगाए हुए अपने बिस्तरों पर जिसके नीचे का हिस्सा बेतबेज रेशम का होगा। वह जन्नत जन्नतैन दान, और जो दो बागात मिलेंगे उसकी जो शाखें घनी होंगी उसमें जो फल लगे होंगे ना, फल लगने की वजह से टहनियाँ झुक जाएंगी। ये भी बाग की खूबसूरती है, जिस झाड़ में शाखें ज़्यादा हो और फिर उन शाखों पर फल ज़्यादा लगे और फल की वजह से शाखें झुक जाए, कितना खूबसूरत होगा अगर किसी ने देखा होगा तो। ये भी अल्लाह पाक ने हुस्न बयान किया है, ये तो जन्नत का हुस्न है जो किसी आँखों ने देखा नहीं, किसी कान ने सुना नहीं और किसी इंसान के दिल पे, वला खतरा अला कल्बे बशर, और किसी इंसान के दिल पर उसका गुजर भी नहीं हुआ है कि रब्बे परवरदिगार उसको किस अंदाज में सजा के रखा है। ये तो अल्लाह ने बयान कर दिया, हम पढ़ रहे हैं और सुन रहे हैं। अल्लाह फरमाता है फबी अय आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, बताओ तुम अपने रब की कौन कौन सी नियामत को झुठलाओगे। फ़ीहिन्न क़ासिरातुत तर्फ लम यतमिज़हुन्न इंसुन क़ब्लहुम वला जान, अल्लाह फरमाता है उस जन्नत के अंदर निगाह नीची की हुई, निगाह झुकाई हुई हूरे होंगे कि उन हूरों को इस जन्नती से पहले किसी इंसान और किसी जिन्नात ने क़ुर्बत हासिल नहीं की। सेम इसी तरह की आयत आगे आ रही है, लम यतमिज़हुन्न इंसुन क़ब्लहुम वला जान, वहाँ भी वही है, यहाँ भी यही है, दोनों का तर्जमा मुफस्सिरीन ने अलग किया है। यहाँ पर क़ुर्बत हासिल करना यानी किसी इंसान और जिन्नात ने अब तक उसको इस्तेमाल नहीं किया, अगली आयत में उसका दूसरा तर्जमा, आयत सेम है तर्जमा अलग है, तर्जमा खाली अलग किया गया कि वहाँ फरमाया कि हूरें ऐसी होंगी जिसको किसी इंसान और जिन्नात ने छुआ तक नहीं, यहाँ पर मैं क़ुर्बत हासिल नहीं की। बहरहाल हूरें ऐसी होंगी जो निगाह झुकाई हुई होंगे, उसको इनसे पहले किसी इंसान और जिन्नात ने उनसे क़ुर्बत हासिल नहीं की होंगी। ये भी जन्नत के अंदर हूरों का और जन्नत के अंदर मिलने वाली बीवियों का हुस्न है, खूबसूरत है कि जी उसको आज तक किसी ने हाथ नहीं लगाया, आज तक किसी ने हाथ नहीं लगाया।
हमारे समाज में भी है। तो बात है जन्नत की, हम भी ऐसी बहू तलाश करते हैं जो बिल्कुल पाकीज़ा हो, हम भी ऐसी बेटी पालना चाहते हैं जो बिल्कुल पाकीज़ा हो। चाहते कि नहीं चाहते, बेटी भी पाकीज़ा हो और हम जो बहू लाना चाहते हैं वो भी जी पाकीज़ा होना चाहिए, जिसको किसी ने कुर्बत हासिल न की हो और किसी ने छुआ तक ना हो, किसी ने छुआ तक ना हो। आगे चलकर अल्लाह ने उनका पर्दा भी बयान किया है। आगे अल्लाह फरमाता है कि फबिअय्यि आलाए रब्बिकुमा तुकद्दिबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नामत को झुटलाओगे। अल्लाह ने ऐसा तैयार किया है, कअन्नहुन्न अलयाकूत वल मरजान, अल्लाह फरमाता है कि वो हूरें ऐसी होंगी, इतनी हसीन और खूबसूरत होंगी जैसा कि वो याकूत और यानी मोती और मूंगा, कितने हसीन और खूबसूरत होते हैं, कीमती होते हैं और हसीन और ख़ूबसूरत भी होते हैं। ऐसे ही जन्नत के अंदर की हूरें और बीवियां भी हसीन और कीमती होंगी। बुखारी शरीफ की हदीस है, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत के अंदर के हूरें और बीवियां जो जन्नती को मिलेंगी, उनका हुस्न इतना होगा कि वो एक मरतबा दुनिया में झांक लें तो सारी दुनिया रोशन हो जाए, अंधेरी दुनिया रोशन हो जाए, और उनकी खुशबू इतनी है कि आसमान और ज़मीन का खला खुशबू से भर जाए। और फरमाया नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कि जन्नत के अंदर के हूरों का दुपट्टा दुनिया और दुनिया की तमाम चीज़ों से बेहतर है, दुनिया वमा फीहा से बेहतर है। देखिए ये बुखारी शरीफ की हदीस है और लफ्ज़ क्या है, दुपट्टा, लफ्ज़ क्या है, दुपट्टा, पर्दा, पर्दे का लफ्ज़ है। हम तो दुनिया की बात करते हैं ना, जन्नत में भी पर्दा है, जन्नत में भी हूरों के सीने पर या उनके आंचल के तौर पर या उनके जिस्म पर दुपट्टा होगा। इसलिए तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हूरों का एक दुपट्टा दुनिया व माफ़ीहा से बेहतर है, उनकी खुशबू इतनी है कि कायनात भर जाए, उसकी रोशनी इतनी है कि अंधेरी दुनिया रोशन हो जाए और चमक उठे। अल्लाह फरमाता फबी अय्य आला ए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नामत को झुटलाओगे। हल जज़ाउल एहसान इल्ला एहसान, नहीं है बदला नेकियों का मगर नेकी। दुनिया में अच्छा करोगे आखिरत में अच्छा पाओगे। अल्लाह पाक ने एक फ़ाइनल मैसेज दिया, कोई पैगाम दिया अल्लाह पाक ने, दुनिया में अच्छा करोगे आखिरत में बहुत अच्छा मिलेगा, दुनिया में बुरा करोगे आखिरत में तुम्हारा खुद का बुरा होगा, मैं बुरा नहीं करूँगा तुम्हारे साथ, तुम्हारा खुद का बुरा होगा जो तुम अपने हाथ से कमा कर लाओगे। कभी अय्य आला ए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नामतों को झुटलाओगे। यहाँ तक मैंने आयत की तिलावत की थी, अगली और चंद आयात हैं जो पिछले ही मजामीन से मिलता जुलता मजामीन है, उसको भी हम तर्जुमा करके आगे बढ़ते हैं। वमी दूनिहिमा जन्नतान, और इन दो बागात के अलावा दो बागात और हैं। पिछले जो अल्लाह ने फरमाया ना, वलीमन खाफ मकाम रब्बी ही जन्नतान, जो अपने रब के सामने खड़े होने से डरे उनके लिए दो बागात हैं। अल्लाह फरमाता मिन दूनी ही मा जन्नतान, उनके अलावा दो बाग और हैं। मगर मैंने हदीस के हवाले से कहा कि जन्नत कितने बागात कितने हैं, चार, दो सोने के और दो चांदी के। तो ऊपर वाले सोने मुकर्रबीन के और नीचे वाले चांदी के, जो आम मोमिनीन के जो कामयाब होकर जन्नत में जाएंगे। फबी अय्यि आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नियामत को झुटलाओगे। मुदहम्मतान, एक आयत है, इसका तर्जुमा है कि वही जो दूसरे दो बागात होंगे, जो चांदी के बागात होंगे, गहरे और सब्ज़ रंग के होंगे, गहरे गहरे सब्ज़ रंग के होंगे ये बागात। ये अल्लाह ने कलर बयान किया या हुस्न बयान किया, हम और आप सिर्फ बोल सकते हैं, सुन सकते हैं और किताबों में पढ़ सकते हैं, उसकी हकीकत क्या है वो तो जाकर ही देखेंगे। बोलिए इंशाअल्लाह, कौन कौन जाएंगे, जल्दी या देर से? एक अजीब सवाल है। अरे जन्नत किसको किसको चाहिए, तो सब हाथ उठाए। बोला हमको, बोला जल्दी किसको चाहिए, तो कोई नहीं हाथ उठा रहे। बोला अगर जल्दी चाहिए, कब चाहिए, शाम को चाहिए तो बगैर मरे जन्नत मिलेगी नहीं, कल सुबह चाहिए तो रात को मरना पड़ेगा, दो दिन बाद चाहिए तो दो दिन के अंदर ही मरना पड़ेगा। तो जन्नत सबको चाहिए मगर जल्दी मैं ठिकाना लग जाऊँ, मेरे बच्चे ठिकाने लग जाएँ, ये इंसान की एक सोच है। मौत की तमन्ना भी नहीं करनी चाहिए, यह हदीस में है, अल्लाह जब ले जाए अल्लाह हमें अता फरमाए।
अल्लाह फरमाता है मुदहामतान फबियर फीहिमा आयनान नज़ाखतान, इन दो बागात में भी दो चश्मे होंगे मगर ये दो चश्मे जोश मारते हुए होंगे, वो दो चश्मे बहते होंगे। ये दो चश्मे का हुस्न अल्लाह ने बयान फरमाया, जोश मार रहा होगा पानी, ये भी खूबसूरती है, नीचे से जो फव्वारा निकले तो ये भी खूबसूरती है। फबी अय्या आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नमत को झुठलाओगे। फीहिमा फाकिहतुन व नखलुन व रुम्मान, इस बाग में क्या क्या कौन सा दरख्त होगा, मेवे होंगे, इसमें खजूर होंगे और अंगूर के होंगे। अरे तो हम दुनिया में ही खाते हैं, वहाँ भी यही मिला खजूर और इफ्तारी में स्टार्टर है ये क्या है, उसके बाद फिर हाथ में लगाते समोसे में गिरते सब, तो खजूर को स्टार्टर बना लिया। बहरहाल खजूर एक बहुत ही बड़ी और मुकव्वी नियामत है अल्लाह की तरफ से, मुकव्वी नियामत है। तो जन्नत के अंदर इस बाग में अनार और खजूर के दरख्त होंगे। अब ये तो हमारी सोच है और दुनिया के हिसाब से सोच रहे हैं, पता नहीं वहाँ का अंगूर और वहाँ का खजूर और वहाँ के अनार उसकी शक्ल क्या होगी, उसका टेस्ट क्या होगा, मज़ा क्या होगा, वो अल्लाह ही जानता है, जो गंदों की निगाह से अल्लाह ने छुपा कर रखा है। फबी अय्या आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नामत को झुठलाओगे। कितनी चीज़ें अल्लाह ने तैयार कर दी। फीहिन्ना खैरातुन हसान, इस जन्नत में भी हूरें होंगे। इस हूरों की सिफत अल्लाह ने क्या बयान फरमाई, खैरातुन हिसान, खैरात का माना सूरत, हिसान का माना सीरत, गोया बीवियाँ जो बोलेंगी खूबसूरत भी और खूबसीरत भी, अखलाक भी अच्छे, हसीन भी इंतहा दर्जे की, जिसके हुस्न का इंसान सोच नहीं सकता कि वो कितने हसीन होंगे। सीरत इतनी अच्छी होगी, हुस्न तो हमने पिछले आयत में बयान कर दिया, एक बार झांक लें तो दुनिया रोशन हो जाए, खुशबू से कायनात भर जाए, दुपट्टा दुनिया और उमा बिहा से बेहतर है। और सीरत के मुताबिक हदीस में लिखा है, नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब जन्नती जन्नत में चला जाएगा और उनकी हूर सामने आएंगी, उनकी बीवी, तो आकर पहला जुमला ये कहेंगी, पूरी जन्नत में तुमसे ज़्यादा खूबसूरत और महबूब चीज़ मेरे नज़दीक कोई नहीं। ये आकर कहेगी बीवी कि पूरी जन्नत में तुमसे ज़्यादा खूबसूरत और महबूब मेरे नज़दीक कोई चीज़ नहीं। बताइए उनकी सीरत कितनी अच्छी हुई है। उनकी आज लड़कियां शादी करके आती हैं तो मोबाइल में कितने नंबरात लेकर के आ जाती हैं, मगर जन्नत की बीवियों की ख़ास सिफत होंगी जो सिर्फ उन्हीं की होंगी, उनसे पहले किसी ने कुर्बत हासिल नहीं की। और यहाँ अल्लाह फरमाता है, हूर मकसूरातुन फिल खियाम, अगली आयत में फबिया अला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, खूबसूरत और खूबसीरत बीवियाँ मिलेंगी, तुम अपने रब की कौन कौन सी नामत को झुठलाओगे। हूर मकसूरातुन फिल खियाम, इन बीवियों की सिफत अल्लाह ने यह बयान फरमाई कि वो ऐसे होंगे जिस तरह खेमों में बंद थे ज़माने से और पहली मरतबा ये खोली गई है, दरवाजे से बाहर आई, जब से ये बनी है तब से अंदर है, पहली मर्तबा अपने शोहर के लिए, अपने जन्नती के लिए ये बाहर आई है। यहाँ भी मुफस्सिरीन ने बात इरशाद फरमाई, कुरान करीम में अल्लाह पाक ने हम और आप के लिए भी, हमारे समाज के लिए भी औरतों का क्या ये बयान निज़ाम बयान किया है अल्लाह पाक ने, वो करना फी बुयोती कुन्ना, औरतें अपने घरों में ठहरी रहे, ये अल्लाह ने निज़ाम बयान किया है, अपने घरों में ठहरी रहें औरतें। और जन्नत की हूरों का भी यही सिफत बयान किया है, हूर मकसूरातुन फिल खियाम, ऐसी हूर और ऐसी बीवियाँ मिलेंगी जो खेमे के अंदर बंद थी। फबी अय्या आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नामत को झुठलाओगे। लम यतमिथ्हुन्न इंसु क़ब्लहुम वला जान, के इन हूरों को इससे पहले किसी इंसान और जिन्नात ने छुआ था, पहली आयत में कुर्बत हासिल नहीं करना, दूसरी आयत में छुआ तक भी नहीं किसी ने। कभी अय्या आला, इससे अंदाज़ा होता है कि जी हूरों के लिए पर्दा है आखिरत, वो पहले से अपने घरों में बंद हैं, सिर्फ अपने शोहर के लिए बाहर निकली हैं। अल्लाह ने उसकी सूरत और उसकी सीरत बयान फरमाई है और फिर अल्लाह पाक ने उसकी खूबसूरती याकूत और मरजान के ज़रिए से बयान फरमाई है। इससे अंदाज़ा होता है कि मस्तूरात औरतें, बेटियाँ, बहनें, बहू, ये पर्दे में अच्छी हैं, पर्दे से बाहर आएंगी तो अच्छी रहेंगी। एक मरतबा एक साहब तकरीर कर रहे थे, कह रहे थे पर्दे के पीछे क्या है, पर्दे के अंदर क्या है, बुर्के में क्या है, बुर्के के अंदर क्या है, यानी मजाक उड़ाते हैं इसलिए। हम कहते हैं पर्दे के पीछे हूर है,
पर्दे के नीचे क्या है? मैंने कहा हूर है। हम कहते हैं हूर है, मतलब बुरके के अंदर क्या है? बुरके के अंदर हूर है। इनका बुरके में रहना और इनके पर्दे में रहना ही खूबसूरती है। ये हमारा ईमान है, यह हमारा अकीदा है, यह हमारी शरीयत है कि हमारी औरतें पर्दे में रहे। ये हमारे लिए हमारा अकीदा है और हमारी शरीयत है। इसके अलावा हम कोई चीज़ कबूल नहीं कर सकते, हम कोई क्या कहते हैं सेटलमेंट नहीं कर सकते, हम समझौता नहीं कर सकते, इसलिए कि ये इस्लाम का एक अटूट हिस्सा है बाज़ाब्ता। अल्लाह फरमाता है कभी अय्याला रब्बिकुमा मुत्तकीन अला रफ़रफिन खुज़रिन व अबतरीन हिसान। अल्लाह फरमाता है कि जन्नती जन्नत में चला जाएगा तो टेक लगाकर होगा सब्ज मसनद के ऊपर। मसनद कहते हैं एक बड़ी ऊँची जगह जहाँ पर शाही शहनशाही अंदाज में असम्बली हाउस में जो सदर बैठते हैं, स्पीकर कहाँ बैठते हैं, बाकी सब लोग नीचे और स्पीकर कहाँ बैठते हैं, ये एक मिसाल है, शायद यहाँ फिट न हो। जन्नत की शहनशाही अल्लाह फरमा मुत्तकीन आला रफ़रफिन सब्ज मसनद के ऊपर शाही और शहनशाही अंदाज में जन्नती टेक लगाकर बैठेगा। वह अब परीन हिसान बिछोना बहुत ही नफीस और पाकीज़ा होगा, बहुत ही खूबसूरत होगा। अब अल्लाह बयान फरमाता है नफीस और खूबसूरत, हम सिर्फ सोच सकते हैं और बोल सकते हैं लेकिन होगा तो जन्नत के अंदर जिसको तैयार अल्लाह ने किया होगा। फबी अय्य आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नियामत को झुठलाओगे। तबारक इस्म रब्बिका ज़िल जलाल वल इकराम। इस आयत पर सूरत मुकम्मल हुई। मुबारक है तुम्हारे रब का नाम जो बड़ी अजमत वाला है और बड़ी बुजुर्गी वाला है। तुम्हारे रब का नाम बड़ी अजमत वाला और बड़ी बुजुर्गी वाला, बहुत ही मुबारक नाम है अल्लाह का। दुनिया का सबसे खूबसूरत नाम अल्लाह, दुनिया का सबसे मीठा नाम अल्लाह, दुनिया का सबसे अच्छा नाम अल्लाह, सबसे ज़्यादा पाकीज़ा और हसीन नाम अल्लाह है। इसलिए कभी इंसान को तन्हाई में बैठकर अल्लाह अल्लाह कहना चाहिए। अल्लाह खुश होता है कि मेरा नाम मेरा बंदा अकेले में ले रहा है, मुझे याद कर रहा है। फज़कुरूनी अज़कुरकुम, मुझे याद करो तो मैं, तो अल्लाह हमको याद करे मुश्किल नहीं है, हम करवा सकते हैं। सिर्फ बैठ जाएं और अल्लाह को याद करें तो अल्लाह भी हमें याद करने लगेगा। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए।